good evening. A warm namaste to all of you. Let's begin today's session. Avadhut Sathe Trading Academy's founder Avadhut Sir shall be here soon. Avadhut Sir is a very, very passionate trainer. He has addressed around 10,000 students, or rather more, till now. His students love his teaching style, his humor, his wisdom. Avadhut Sir is, of course, an excellent stock market technical analysis trainer and mentor. Also, he is a friend, philosopher and guide. He is always energetic, always enthusiastic. He has fans throughout India. Avadhut Sir ko dekhkar hamara dil yahi kehta hai, nahi mangta hai Prabhu ki zindagi 100 saal ki de, de bhale chand lamhon ki, lekin Avadhut Sir ki tarah kamal ki de. Please welcome Avadhut Sathe. Hello everybody, welcome to ASTA once again. So happy to be here again, you know, so happy. And again, once again, thank you and very grateful to the technology that we are able to connect again today. So aaj hum kya karne wale hai? I'm going to teach you some very important concepts, kyunki aaj jo samay hai wo seekhne ke liye bahut badhiya samay hai, लेकिन मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए नहीं. ओके, लेकिन क्या यह समय वैसे ही रहेगा? नहीं, यह समय फिर से बदलने वाला है. राइट, आई थिंक विल चेंज. या आई एम जस्ट ट्राइंग टू एडजस्ट द कैमरा हियर. या गुड. तो आज मैं ऐसी कुछ सिंपल चीजें आपको सिखाऊंगा. यू नो, आई एम गोइंग टू टीच यू वेरी बेसिक इंपॉर्टेंट थिंग्स. Because when the times improve and when there is time for the investments, you know, right time for the investments, you will know exactly where to put your money. Okay? And I'm sure, you know, you are all ready for that. I'm also going to cover what are the two typical, you know, critical factors for failure. Failure kyun aata hai? Why do we fail? You know, so wo bhi main cover karne wala. And I'm also going to inspire you guys. Okay? So, I'm going to show you what is the theme for today. The theme for today is I want to inspire you. I surely want to educate you, meaning I want to make sure that you get something out of this session. Definitely, you know, something, if not a lot of things, but something which will help you in the future. You know, how am I going to invest in the future, if not today? All right, and how to protect, because most importantly, we have to protect. We have to protect our capital, we have to protect our cash that we have in hand. So we want to be extremely careful in these times. Okay, and not just start anticipating that are yahan pe buy karne ka samay hai vagara vagara. No. Okay. So this is a theme for us. And obviously I'm going to recap. Okay. So humne last Sunday ko kya kiya tha, kya dekha tha? And I'm sure, you know, there are people who attended the last Sunday session, and there were lot of questions. Lekin I'm going to cover one important question which I read, it was very striking, and you know, many of you would be interested in knowing about it, right? So wo kya tha? See, I'm also going to show you a lot of trades that I've done. You know, jaise 29 March Sunday tha, logo ne ye bhi sawal kiya ki hame batao kal kya hoga. To maine ye bhi kaha tha ki shayad market girega, shayad hi kaha tha, because we are not into prediction mode. Aur maine calls beche, yani main short karke baitha tha positions ko. और वो ट्रेड्स भी मैं आपको बताऊंगा आज. यू नो, मैंने जो ट्रेड्स दिए थे वो भी दिखाऊंगा, और जो डाउ थियरी हमारी जो इंडिया स्टोरी है उसका भी थोड़ा रिकैप करूंगा. लेकिन बिफोर आई स्टार्ट विद एनी ऑफ दैट थिंग, आई वांट टू एक्चुअली टच अपॉन दैट क्वेश्चन, बिकॉज इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एक शायद पूना भोर से कुछ एक बंदा है, गुरव सर ने, मैं उसको प्रमोद, या आई डोंट रिमेंबर द फर्स्ट नेम, बट आई वॉज टोल्ड दैट यू नो दिस इज अ क्वेश्चन सर. द क्वेश्चन वॉज, सर मैंने पांच या छह ट्रेनर से सीखा है, लेकिन आज भी मैं लॉसेस कर रहा हूँ, और मैंने आपके कलेक्टिव डेस्टिनी के बारे में जो सुना, तो और मैंने एस्ट्रोलॉजर्स को भी मेरी कुंडली दिखाई है, और उन्होंने कहा है कि यू नो यू डोंट हैव सक्सेस इन मार्केट्स. ओके, एंड सो यू बेटर लीव दिस मार्केट्स. सो देर आर लॉट ऑफ यू आउट देयर, यू नो, आई एम श्योर देर आर फ्रेशर्स, देर आर ट्रेडर्स, देर आर इन्वेस्टर्स. यू नो, देर आर थ्री कैटेगरीज ऑफ पीपल, आई बिलीव.
And those who are interested in the markets, you know, absolutely no idea about markets, but it's still interested. You are at the right place, okay? And let me tell you, because we at ASTA, we believe in collective destiny. And let me explain you quickly about what about that. See, if an astrologer has told you that, you know, oh, tumhari April mein shaadi hogi, okay, ya March mein tumhare aur muhurat bhi nikal ke diya, shaadi bhi tay hogi, aapne hall bhi book kar liya, sab kuch ho gaya, invitations bhi baat ke ho gaya, sab kuch ho gaya. But today, I know personally one case, you know, where a marriage has been postponed just because of that. Now tell me, you know, मैं हमेशा कहता हूँ, यू नो, कि एंड दैट इज व्हाट आई हैव लर्नड फॉर माय गुरुजी, दैट कलेक्टिव डेस्टिनी इज मच स्ट्रॉन्गर देन इंडिविजुअल डेस्टिनी. सामूहिक भाग्य जो होता है वो जो एक कलेक्टिव सामूहिक भाग्य, वो एक सिंगल भाग्य से ज्यादा पावरफुल होता है किसी के भाग्य से. आज की तारीख में आज सब कुछ बंद है, नो ट्रेन्स बंद है, सब कुछ बंद है, हम घर पे है. क्या किसी ने कहा था कि अरे पूरा अप्रैल तुम मेरे महीना घर पे रहोगे? नहीं. Maybe everybody had some destiny for this month, okay, individually, but a collective matter has overpowered us today. So people have cancelled programs, people have postponed them. You know, even we had a seminar which we have to postpone to like May, mid of May, okay, thinking that all things get clear, you know, mid of May is something we want to start. So remember, collective destiny is much powerful than individual destiny, okay, and collective destiny ka jo agent hota hai na, वो हम एक हम हैं. मीनिंग मेरा जो दोस्त है, मेरा बड़ी है, वो मेरा कलेक्टिव डेस्टिनी का एजेंट है. आस्था कैन बी दैट एजेंट फॉर यू. एंड हियर वी लिव अ फूफा कल्चर. वी लिव फॉर, यू नो, ऑल फॉर वन, वन फॉर ऑल. वी हेल्प ईच अदर. एंड इफ यू कम इन दिस कलेक्टिव मैटर एंड इफ यू वर्क टुगेदर, यस, आस्था मिशन इज पॉसिबल. वॉट इज दैट मिशन? आई ऑलरेडी सेड इन लास्ट मंडे संडे, कॉन्ट्रीब्यूटिंग इन 1 lakh सक्सेस स्टोरीज इन इंडिया. ओके, एंड वॉट इज दैट सक्सेस? वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ सक्सेस? 1 crore from stock market minimum. Okay, and that's what we are here for. All right. Great time for me to connect with a lot of people who have not been able to meet me personally, but you know, at least we are connected through this. So I'm very, very happy today. And yes, so let's start. I hope you know you got the answer. Even if an astrologer has told you that, you know, you would have no future, because there is one student of mine who was told the same thing. In fact, he crossed that 1 crore milestone. Okay. And he was also told that, you know, market is not for you. देखिए, एस्ट्रोलॉजी क्या है ना, ये फॉर्चून टेलिंग टूल के जैसे यूज नहीं करना है. आपको ये पूछना है अपने आप को भी कि मुझे सक्सेस के लिए क्या करना है. मुझे ये नहीं बताना कि मुझे सक्सेस नहीं मिलेगा. आप ये मत पूछना कि मुझे मेरी शादी होगी या मुझे जॉब नहीं मिलेगा, ऐसा मत बताइए. मुझे मिलने के लिए क्या करना पड़ेगा? इफ आई वॉन्ट सक्सेस, वॉट डू हैव टू डू? यस, एंड वन ऑफ द थिंग्स कुड बी डेफिनेटली ज्वाइन आस्था. ओके, यस, आई एम वेरी कॉन्फिडेंट. Because I myself am successful trader, okay, and I am experiencing collective matter in Asta. You know, there are a lot of stories, success stories taking shape. Not everybody is on that path. And today I'm going to show you even 2 inspirational stories later, okay. And this is again, I'm also going to share my trades. So yes, so be ready. We started, you know, I'll just recap this because this is very important. India story. Why we need to understand this is because, you know, this India has grown. If you really look at this chart from left to right, we have progressed, okay, right from 2000 odd. So along ye do decades mein humne acha progress kiya hai, but ye progress smooth tha kya? Nahi. Us progress mein bhi rukavate thi. There were periods of doom and then periods of boom. So upar ja rahe the, fir niche aa rahe the. To aise 2008 mein humne ek बहुत बड़ा डूम पीरियड देखा, जहां पे एक रिसेशन था, ग्लोबल रिसेशन था. बट जब भी उसके बाद जब हमने वापस सुधरा है और प्रोग्रेस किया है, एवरी टाइम वी हैव मेड अ न्यू हाई, विच वी हैव लर्न्ड लास्ट टाइम दैट हायर हाई एंड अ हायर लो, अ डाउ थियरी. ओके, और ये बता रहा है कि हम अप ट्रेंड में हैं अभी भी, लेकिन थोड़ी यहां पर एक थोड़ी गड़बड़ दिख रही है भाई. यू नो, यहां पर एक, ये लास्ट वीक तक का है, और यहाँ पे हमने ये लास्ट वीक 29 मार्च को स्टोरी थी. और अगर मैं आपको चार्ट्स भी दिखाऊंगा, डेफिनेटली आज निफ्टी क्या है आज की तारीख में और आगे क्या लगता है वो भी मैं बताने वाला हूँ थोड़ी देर के बाद, ठीक है. लेकिन एक पैंडेमिक की वजह से एक बड़ा फॉल आया है एक ही महीने में. ओके, एंड दिस इज वेयर वी स्टैंड. सो लेट सी, क्या लोग इस बाजार में प्रॉफिट नहीं कर रहे? जरूर कर रहे हैं. मैंने आपको शॉर्ट सेलिंग के बारे में भी सिखाया था,
और मैंने लास्ट टाइम एक कहा था कि आप मैं ऑप्शन सेलिंग करना हूँ प्रीडोमिनेंटली और मैं शॉर्ट से साइड पे खेलूंगा. तो आप अगर मेरे ट्रेड्स देखो, ट्रेड्स अभी आई डोंट नो हाउ क्लियर दिस स्क्रीन इज बट दिस आर माई ट्रेड्स स्क्रीन शॉट. यू कैन सी यू नो 6:16:12 4:12 को 30 तारीख को मैंने मेरा शॉर्ट लिया है आफ्टर मार्केट वॉज क्लोज. एंड यस देर वॉज अ बिट ऑफ लॉस हियर इन GBP INR. आई लॉस्ट अबाउट 6.95 lakhs बट वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉफिट्स आई मेड वॉज श्रीराम ट्रांसपोर्ट विच आई हैड सोल्ड. ओके मैंने सेल किया था 729 में एवरेज 729 और बाय किया था 642 में. दैट इज कॉल्ड शॉर्ट सेलिंग. मैंने ऊपर में बेचा था सेल हाई एंड बाय लो. मैंने 642 में बाय किया और ये मेरा प्रॉफिट है अबाउट अराउंड 20 lakhs आई मेड ऑन दैट वन पर्टिकुलर स्टॉक. एंड देन आई ऑल्सो डिड अ कॉल सेलिंग. यू कैन सी दिस कॉल्स. बैंक निफ्टी का 21,000 का कॉल मैंने बेचा था, 22,000 का कॉल बेचा था और उसमें भी कुछ प्रॉफिट कमाए थे. तो मैं आगे जाके दिखाऊंगा. ये मेरे ट्रेड्स है. अभी एक वीकली एक्सपायरी हुई वेनसडे को थी. थर्सडे वॉज अ मार्केट हॉलीडे एंड वेन्सडे को वीकली एक्सपायरी थी और मुझे तभी ध्यान में आया कि आई शुड जस्ट टेक नो ये फॉन्ट थोड़ा मैंने बढ़ा लिया ताकि आपको फिगर्स भी क्लियरली दिखे. इस दिन भी मैंने सेल साइड पे ही शॉर्ट साइड पे ही ट्रेड्स किए थे. एशियन पेंट वॉज वन ऑफ माई ट्रेड्स बेस्ट ट्रेड्स वेयर आई हैड सोल्ड एट 1642 एंड बॉट एट 1590. श्रीराम ट्रांसपोर्ट अगेन आई सोल्ड एट 651 बॉट एट 616. विप्रो आई सोल्ड एट 193 बॉट एट 189 एंड सो ऑन. एंड स्टिल आई कैरीड सम पोजिशन इन विप्रो एंड विप्रो ऑन फ्राइडे फेल फर्दर. आई वॉज कैरिंग 96,000 क्वान्टिटी एंड इट फेल फर्दर. एंड येस बैंक निफ्टी के ये एक्सपायरी के दिन के सारे ट्रेड्स हैं जिसमें मुझे लॉस भी हुए हैं. ऐसा नहीं कि हर एक ट्रेड में प्रॉफिट होता है, ऐसे नहीं है. 2 lakh और 1 lakh का लॉस भी हुआ था ये कॉल में क्योंकि मैंने प्राइमरीली सेलिंग किया था, ऑप्शन सेलिंग किया था, कॉल्स के मैंने सेल किए थे और उसमें 2 या 3 अराउंड 3 lakhs का लॉस हुआ था. लेकिन ओवरऑल मुझे बैंक निफ्टी के ऑप्शन में प्रॉफिट ही हुआ था अराउंड 9 lakhs प्लस. ओके सो येस वाई एम आई शोइंग यू दिस इज बिकॉज नॉट टू काइंड ऑफ एंड दिस इज यू नो आई ऑल्सो 30th March का मेरा कुछ व्हाट्सएप के स्क्रीन शॉट्स है. हमारा एक प्रोजेक्ट है वाव टीम करके, विजन अपॉर्चुनिटीज एंड विनिंग. तो उसमें मैंने कुछ मैसेजेस भी डाले थे लाइव कि मैंने कब क्या क्या किया था उसके भी स्क्रीन शॉट डाले थे कि आईवीज में गो डाउन, स्ट्रैडल इज अबाउट 2000 points, सो मैंने बुक प्रॉफिट इन 17,000 PE. सो मैं लाइव कुछ पोस्ट करता हूँ नॉट फॉर देम टू कॉपी मी बट टू अनलर्न फ्रॉम व्हाट एम आई डूइंग. मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, उससे सीख मिलती है मेरे स्टूडेंट्स को. I am absolutely against giving a tip. Okay, absolutely against. Let me tell you, ASTA is not a restaurant. Okay, ASTA is not a restaurant where you come. क्योंकि मैंने कुछ सवाल तभी भी देखे थे last Sunday को, सर ये stock क्या लगता है, वो stock क्या लगता है. You know, I am not an advisory. We don't give advisory. We don't sell software. We don't give any broker service. We give pure education. Why? Because we want you, okay, to become an independent professional investor or a trader. Independent and professional, two words important है. Okay, so yeah, this was ये put है जो eventually देखो मैंने ये भी कहा था कि ज्यादा नहीं गिरेगा तो अगर गिरता है तो puts भी बेचो, यानी put भी बेच के वो भी zero हो जाएंगे. तो ये put जो 449 में था, okay, 30 तारीख को वो बाद में zero हो गया Wednesday तक, यानी 440 में आपने कुछ बेचा है वो zero हो रहा है. Yes, this is options. I know there are a lot of freshers out there. Please be patient with me. You know, don't kind of think, अरे मुझे ये सब मालूम नहीं क्या बोल रहे हो. लेकिन आपको धीरे धीरे सब पता चलेगा अगर आप सीखोगे ठीक से. ठीक है, तो ये एक पुट का चार्ट है. ये चार्ट है पुट का 440 से जीरो. ये है अपॉर्चुनिटी इन द मार्केट. ओके, इस अपॉर्चुनिटीज को आइडेंटिफाई करने को आना चाहिए. इसलिए मैंने ये जो बेचा था निफ्टी का 17,000 का पुट, मैं मेरे ट्रेड्स दिखाता हूँ. ये देखो 444 के एवरेज से मैंने बेचा था ये पुट 1000 क्वांटिटी. ओके, और इसके लिए बहुत सारा कैपिटल चाहिए क्या? नहीं. देर आर वेज ऑफ यूजिंग लिटिल मार्जिन. यू डोंट नीड अ लॉट ऑफ कैपिटल, यू नीड स्मॉल मार्जिन. यस. ओके, एंड ऑब्वियसली यू नो दिस इज इन टर्म्स ऑफ आरओआई एंड दिस आरओआई इन दिस 2 days वॉज मोर देन 10-20% इन 2 days. दैट्स आरओआई, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. ओके, सो यस दीज आर This is another profit that I booked on that particular put. 30th March को मैंने ये call भी बेचे थे, 21,000 के call बेचे थे around here जो 267 में price थी. और देखो ये price फिर गिर गई है. तो मैंने सिखाया था आपको, याद है, short selling का मतलब क्या है.
ऊपर बेचना नीचे में कवर करना, लेकिन ये है इंस्ट्रूमेंट कॉल्ड कॉल ऑप्शन, ये कॉल ऑप्शन है। मतलब मेरा ये मानना था कि बैंक निफ्टी 21,000 के ऊपर नहीं जाएगा, यहाँ नहीं जाएगा करके हमारा एक सेटअप है, यहाँ नहीं जाएगा, ये सेटअप हम सेमिनार में सिखाते हैं, तो यहाँ नहीं जाएगा इसलिए मैंने वहाँ पे बेच दिया 267 में ये ऑप्शन। आपको मैंने थोड़ा सा ग्लिम्स दिया था प्रीमियम क्या होता है, तो मैंने किसी को बेचा था, किसी ने तो बाय किया होगा मुझसे, उसका नुकसान हो गया। उसको मैंने एक राइट दिया था, अगर 21,000 के ऊपर जाएगा बैंक निफ्टी तो मैं 21,000 में खरीदूंगा, यू हैव राइट टू बाय एंड आई विल सेल एट 21,000, खरीदूंगा नहीं बेचूंगा। अगर 22,000 होता तो मुझे 1,000 रुपये देने पड़ते अगर बैंक निफ्टी 22,000 होता तो, लेकिन बैंक निफ्टी गया नहीं, वो नीचे ही आया मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे, और वो 21,000 के ऊपर नहीं गया, इसलिए 21,000 का कॉल जो है वो जीरो हो गया, नाइन ऑलमोस्ट जीरो हो गया। देखिए तो यहाँ पे मैंने सेल किया था, यू कैन सी माई ट्रेड हियर, 267 में मैंने बेचा है, और बाद में मैंने 147 में पार्शियल पोजिशन कवर किया और बाकी के रख दी एक्सपायर होने के लिए। तो दिस इज एक्सपायरी ऑन वेंसडे, आई रोल डाउन, दिस इज रोलिंग डाउन, वाई, बिकॉज मार्जिन अभी कम कर दिया है लोगों ने, मार्जिन ज़्यादा हो गए, तो मैं मेरे मार्जिन को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, आई एम मैक्सिमाइजिंग माई प्रॉफिट्स बाय रोलिंग डाउन। तो मैंने 23,000 के कॉल कवर किए, फिर 22,000 के बेचे, 22,000 के कवर किए, 21,000 के बेचे, क्योंकि मुझे पता था अभी यहाँ नहीं जाएगा, यहाँ नहीं जाएगा, यहाँ नहीं जाएगा, नीचे ही जाएगा, तो मैं कॉल्स बेच रहा था। ओके, तो दिस इज व्हाट आई मीन, दिस इज स्पेशली फॉर ट्रेडर्स हु आर इंटरेस्टेड इन यू नो आप ट्रेड कैसे करते हो, या सो दिस इज दैट कॉल विच केम डाउन, दिस इज द 22,000 कॉल विच आई सोल्ड एट 106 एंड केम डाउन। ओके, तो यस, देयर वर सम ऑफ माय ट्रेड्स, व्हाई एम आई गिविंग दैट, एम आई डू आई वांट टू इंप्रेस यू, सॉरी आई डोंट वांट टू इंप्रेस यू, आई वांट टू इंस्पायर यू। ओके, और आई वांट टू टेल यू वन थिंग, that this is possible provided you follow certain sanskars. Okay, ye sanskar kya hai, dekho main aaj trade karta hu na to mere mtm jo hota hai, ye jo aap mtm wagera sab dikha hai na, ye mtm ye kya hota hai, dekha yahan pe mtm karke ek dikhta hai na, ye mtm 5 lakh dikha raha hai yahan par, ye mtm hai mark to market profit ya loss, agar negative hai to loss hai, positive hai to profit hai, theek hai, yani ye jo aapne jo bhi screens dekhi thi upar, this is ये है MTM, मार्क टू मार्केट, ये प्रॉफिट्स एंड लॉसेस है हर एक ट्रेड के। ओके, जिन्होंने फ्यूचर्स ऑप्शंस कभी नहीं किया उनके लिए बता रहा हूँ, जो ट्रेडर्स है उनको तो पता है, या सो यस, सो आई विल अगेन गो टू, देखो मैंने ना 27 साल निकाले मार्केट में, ओके, और उससे मैंने एक सीखा है कि आप पैसे पे फोकस नहीं करना, डोंट कम इन द मार्केट्स इन ऑर्डर टू मेक मनी, you don't get attracted, because a lot of people get attracted because there is a lot of money in the markets. देखो कोई भी professional है ना, वो कभी भी पैसे पे focus नहीं करता, जब surgeon surgery कर रहा है, you know, he is not thinking about money. The moment, you put a condition to the surgeon, you know, ये operation ठीक हुआ तो मैं आपको 10 लाख दूंगा, चलो 5 भी नहीं, लेकिन अगर आपने operation fail किया तो आप मुझे 5 लाख रुपए देंगे, surgeon को condition डालो, देखो surgeon मानेगा क्या, शायद मान लेगा, क्यों, जब उसके पास अगर एक 100 करोड़ या 1 करोड़ का बैंक बैलेंस है और उसको पता है कि आउट ऑफ 100 ऑपरेशंस, यू नो 50-60 ऑपरेशंस आर सक्सेसफुल, देन स्टिल ही विल टेक अ चांस। लेकिन अगर उसने बहुत बड़ा बैंक में 10 लाख भी नहीं है या 5 लाख भी नहीं है और एक ऐसी बेट ले ली, चलो 10 लाख मिलेंगे सक्सेसफुल हुआ तो, और गलत गया तो 5 लाख देने पड़ेंगे, अगर इस भावना से वो ऑपरेशन करने निकलता है और पहले कट करने के बाद थोड़ा इधर उधर हुआ तो सडनली क्या लगेगा, ओ माय गॉड आई एम गोइंग टू लूज माय 5 लाख, एंड उस चक्कर में फोकस शिफ्ट हो जाएगा पैसे पे, ओ आई एम गोइंग टू लूज मनी, एंड देन जो भी स्किल डेवलप किया है, जो भी एक्सपीरियंस है, वो कुछ काम का नहीं आएगा, एंड देन इट विल गेट इंपैक्टेड, बेसिकली इट विल गेट इंपैक्टेड। ओके, द स्किल विल नॉट वर्क, एंड दैट इज एग्जैक्टली माय पॉइंट, यू टेक एनी प्रोफेशन, यू नो जब क्रिकेटर भी खेल रहा है ना तो वो पैसे पे फोकस नहीं कर रहा है, वो देख रहा है कि बॉल क्या है, वो बॉल पे नजर होती है, तो वैसे ही आप मार्केट में प्राइस एक्शन पे नजर रखो, और प्राइस एक्शन आपको क्या बोल रहा है, आपको निकलने के लिए बोल रहा है क्या, अगर प्राइस एक्शन बोल रहा है कि चलो बुक करो प्रॉफिट, तो प्रॉफिट बुक करो, प्राइस एक्शन बोल रहा है कि स्टॉप लॉस ले लो, तो स्टॉप लॉस ले लो, प्राइस एक्शन बोल रहा है कि नहीं डटे रहो, रहो ये और नीचे जाएगा या और ऊपर जाएगा, आपको प्रॉफिट बढ़ सकता है, वैसे ही रहो, आपके पास एक एग्जिट रूल होना चाहिए, डोंट बी अभिमन्यूज ऑफ द मॉडर्न टाइम्स, कि एंट्री करना मालूम है मार्केट्स में, एग्जिट मालूम नहीं। ओके, सो दैट इज व्हाट आई वांट यू टू अंडरस्टैंड,
एंड आस्था में वो संस्कार दिए जाएंगे. मुझे पता है कि यू नो लॉट ऑफ पीपल हु कम एंड आई नो फॉर श्योर दैट यू नो हम हमेशा कहते हैं कि बिकम अ प्रो मनी विल फ्लो, मतलब एक चैंपियन बनो इस गेम के. और उसके लिए ना आपको कुछ एक कुछ चीज़ें आपको लगेगी. चैंपियन बनने के लिए पेशेंस चाहिए, डिसिप्लिन चाहिए, वो सब है. फिर भी आपको नॉलेज चाहिए, स्किल चाहिए, स्किल डेवलप करना पड़ेगा. पेशेंस तो बहुत चाहिए. ओके, जब भी बाहर ट्रैवल करो हॉन्किंग मत करो, देखो आपका पेशेंस है क्या. किसे बात करते वक्त, झगड़ा करते वक्त देखो आपका पेशेंस है क्या. यू नो आस्क योरसेल्फ अ क्वेश्चन, यू नो एम आई डू आई हैव पेशेंस, यू नो पेशेंस टू बी सक्सेसफुल इन मार्केट्स. दीज आर इंपॉर्टेंट वर्जूस एंड यू हैव टू हैव अ स्ट्रॉन्ग बिलीफ इन व्हाट यू डू. ओके, नाउ आई लेट मी टेल यू, यू नो दीज आर, यू नो देयर आर पीपल हु आर हियर प्रोबेबली, क्योंकि मैंने एक देखा है, मेरा इतना अनुभव है, इतने सारे स्टूडेंट्स को मैंने देखा है, स्टूडेंट्स को ग्रूमिंग किया है. एंड आई नो फॉर श्योर नो व्हाट इट टेक्स, आई नो व्हाट एग्जैक्टली इट टेक्स फॉर सक्सेस इन द मार्केट्स. ओके, बट इशू क्या आता है कि जब हम कहीं, जैसे आज सेमिनार में भी कोई लोग ऐसे होंगे कि नहीं मुझे तो आता है लेकिन मुझे देखना है क्या कर रहे हैं, क्या बता रहे हैं. मेरी एक ही रिक्वेस्ट है सबको, ओके, फॉर जस्ट मे बी अ मिनट और हाफ अ मिनट थिंक. एक क्लियर ऑल बटन रहता है, पता है, क्लियर ऑल कमांड, एक कमांड रहती है क्लियर ऑल. जस्ट प्रेस दैट बटन एंड से यू नो क्लियर ऑल. एज्यूम फॉर अ मोमेंट दैट यू हैव नो आइडिया, यू हैव नो नॉलेज, यू हैव लर्न नथिंग, एंड देन अटेंड अ सेमिनार और अ वेबिनार विद दैट इमोशंस यू अटेंड, यू नो, बिकॉज इवन अ स्मॉलेस्ट आइडिया कैन बी वर्थ अ मिलियन. डोंट हैव, यू नो, डोंट कम हियर विथ लॉट ऑफ फिल्टर्स और बैगेज, अरे क्या बता रहे ये, या हमें आगे का बताओ ये वो. जस्ट शांति से बैठो, एम्प्टी योर कप फर्स्ट बिफोर यू, बिफोर आई कैन पोर समथिंग इन टू इट. So that's my first request to you. Okay, empty your cup. Yeah. Next, why do we fail? You know, generally there are two important emotions. Okay, fear and confusion. And why am I treating this particular aspect today? Taking this particular aspect is because current situation, 90% of you are either fearful, because मुझे पता नहीं क्या होगा, मेरा job जाएगा क्या, job ये सब शुरू होने के बाद विल देर बी, ये लॉकडाउन कब उठेगा, होने के बाद भी क्या, विल आई बी एबल टू वर्क द वे आई यूज्ड टू, विल आई गेट माई जॉब, विल आई कंटिन्यू इन माई जॉब, और ये मार्केट ऊपर जाएगा क्या, नीचे ही जाते जाएगा. लॉट ऑफ फियर, ऑल्सो अ लॉट ऑफ कन्फ्यूजन, स्पेशली यू नो दिस टू इमोशंस, दे आर द मेन रीजन फॉर फेल्यूर. ओके, अगर आपका कन्फ्यूजन बढ़ता है, देखो ये यूट्यूब जो है ना, ये चैनल मैंने अभी तक टच उतना नहीं किया था, बिकॉज आई नो दैट YouTube पे सीख के अगर लोगों को सक्सेस मिलेगा ना तो बहुत बढ़िया रहेगा, आई विल बी वेरी हैप्पी. बट YouTube से ज़्यादा मैं बिलीव करता हूँ गुरुकुल सिस्टम में. आई बिलीव इन अ गुरुकुल सिस्टम, या जहाँ पे लोग साथ में आते हैं, मेरे सामने बैठ के सीखते हैं, एक कनेक्ट होता है. यू ट्रस्ट मी, आई ट्रस्ट यू, आई ट्रस्ट यू एज अ स्टूडेंट, आई ट्रस्ट यू बिकॉज यू नो वो यू हैव एबिलिटी टू लर्न. नो मैटर हाउ गुड आई कैन टीच, यू मस्ट हैव एबिलिटी टू लर्न. Okay, so teacher is no good without a good student. So वो connection होना चाहिए, faith होना चाहिए एक दूसरे में. तो होता क्या है, आप YouTube से भरे बहुत सारे videos देखते हो, यहाँ सीखा, वो सीखा, वो सीखा, हमने ये सारे देख लिए, यहाँ पे एक strategy देख ली, वहाँ पे कोई strategy देख ली, उसने कोई indicator सिखा लिया, उसने कुछ indicator बेचा, ये सब होता है. And then eventually, if you are successful, still if you are successful, then please continue doing what you are doing. You don't have to go anywhere else. Just continue what you are doing. But if you are not successful, then listen what I am telling you. Okay, the only way you can, because this confusion will add to more fear. Okay, this confusion will add to fear. So what you need in success, you need absolute conviction in what you do. Absolute conviction. You also need absolute clarity in terms of what I want to do. So mujhe aaj ko educate bhi karna hai aaj. Okay, and I will remove your confusion. Try to remove. I'll try my best. And I'll try to remove your fear about the whole thing and markets. राइट, सो देखिए, इन्वेस्टर्स एंड ट्रेडर्स सबके दिमाग में एक ही है कि इज इट अ राइट अपॉर्चुनिटी एंड शुड आई इन्वेस्ट नाउ और वेन शुड आई इन्वेस्ट और आई ऑलरेडी हैव एन इन्वेस्टमेंट. आई नो फॉर श्योर यू नो देर आर लॉट ऑफ पीपल हु हैव ऑलरेडी सिटिंग ऑन लॉसेस. देर आर पीपल हु आर इन्वेस्टर्स, द प्राइसेज हैव ऑलरेडी फॉलन सो मच दैट देर आर लॉसेस, दे आर सिटिंग ऑन लॉसेस. प्लीज डोंट वरी. ओके, यू बी रेडी for the future and protect your capital and wait for the right opportunity. देखो क्रिकेट का अगर मैं ये लूँ तो क्रिकेट में क्या होता है कि
जब पिच खराब होता है ना, जब एक पिच अच्छा नहीं है, बॉलर का पिच है, तो बैट्समैन को बहुत सारी डिलीवरी छोड़नी पड़ती है. ओके, यू हैव टू जस्ट लीव दिस बॉल्स एंड ओनली फोकस ऑन दोज बॉल्स यू नो विच यू आर श्योर दैट यू कैन हिट. सो दिस इज अ टाइम फॉर मोर एंड मोर पेशेंस एंड वेटिंग फॉर दोज राइट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज. ऑलराइट, सो हाउ टू फाइंड दोज, ओके, एंड हाउ टू वेट फॉर दोज अपॉर्चुनिटीज, आई टीच यू. And let me tell you, even if you have made losses, please, please, please understand, nothing, absolutely nothing can be more important than you yourself. Okay? Not even the money that you have lost. Okay? So, be assured that you are much bigger than the failures. Okay? You are much bigger than the failure. And aur ek baat dhyan mein rakhna ki storm. There is always a calm before the storm. Right? But there will always be calm after the storm. Alright. So, yeh jab storm jayega, aur jayega zarur, tabhi humko kya karna hai, wo bataunga. Abhi ek example de raha hu, fatafat. Ek, jaise Reliance Communication hai, yeh gir raha tha, logo ko price giri, aur bahut giri, actually 600 bhi nahi, 150 rupay tak giri, aur baad mein kya hua, thodi uchhal liya. To people have an tendency to kind of reduce the loss, they kind of average, aur buy kar lete hai. To, and price falls further, and they incur more losses. Again average, and again this. So my most important advice to everybody is never put good money after bad. Okay? If there is a bad asset, and how to identify those bad assets? Anything which is falling from left to right, niche se, upar se niche aa raha hai, uska matlab hai wo bad asset hai. Okay? Uspe kabhi bet nahi karna. Now let me show you very important concepts of how to compare. Okay, how to compare. So this is Nifty 2008. 6300 odd से निफ्टी गिरा था 2008 में, और कितना गिरा था, अराउंड 78% रिट्रेसमेंट. या रिट्रेसमेंट शब्द जो है ना, वो जो जिनको टेक्निकल एनालिसिस आता है उनको मालूम है, रिट्रेसमेंट यानी इतना ऊपर जाने के बाद इतना गिरा. तो 100 रुपया ऊपर गया, 78 रुपीज नीचे आया, ऊपर से नीचे 78 रुपीज आया. तो दैट इज 78% रिट्रेसमेंट. तो उससे पता चलता है कि कितना गिरा है ऊपर से, यानी और गिरता क्यों है, जब सेलर्स डोमिनेंट है तभी. तो उसने भी लोअर लोज और लोअर हाइज किए थे और डाउन ट्रेंड था. इस 78% रिट्रेसमेंट की तरह बाद में वो ऊपर गया, और ये ध्यान में रखना नवंबर में क्या हुआ. नवंबर 2010 में उसने सेम लेवल अचीव कर ली जो जनवरी 2008 में थी, सेम लेवल तक गया. अभी ध्यान देते हैं एचडीएफसी बैंक. ये एचडीएफसी बैंक, इसने क्या किया, इसने भी जनवरी 2008 में टॉप किया था, फिर नीचे आया, उसने भी अराउंड approximately 78% का retracement किया October 2008 में, फिर ऊपर गया. ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि आगे जाके जब market bottom होगा तो आपको क्या करना है वो समझा रहा. It is such a simple technique, it's an art. Technical analysis is not a rocket science, it's an art, it's not a science. Okay? So, आप अगर देखो तो November 2010 में HDFC Bank ने 2008 के top के भी ऊपर चला गया था. ओके, तो फिर से दिखाऊंगा. निफ्टी 2010 में यहाँ था, करीब जनवरी के करीब, और एचडीएफसी बैंक उससे भी ऊपर था. तो आउट परफॉर्मर कौन है, एचडीएफसी बैंक. एचडीएफसी बैंक इज आउट परफॉर्मिंग निफ्टी. सो दिस इज वन वे यू कैन फाइंड आउट परफॉर्मर्स, कंपेयर द टू एंड सी यू नो हूज काइंड ऑफ, क्योंकि यहां पर बायर्स आर मोर डोमिनेंट एंड दे वर रेडी टू पे higher price than what they paid in Jan 2008. They were ready to pay higher price than Jan 2008. And hence, buyers are dominant. And our job is to align ourselves with the dominant force. Hum dominant force ke saath jud jayenge. That's our objective. Okay? So, Hero Moto, this is another excellent example. 2008 mein, isko main bahut bariki se observe kar raha tha, hum na short kar dete hain 2008 mein. Aray, isko thoka, usko shoka, thoka matlab short kiya. चलो एनटीपीसी को शॉर्ट किया था, देन एक टीवी एनडीटीवी को शॉर्ट किया था, बहुत ऊपर में शॉर्ट करके ऑलमोस्ट 100 रुपए तक आया था. तो लेकिन ये हीरो मोटो जो है ना वो गिर ही नहीं रहा था 2008. उसकी रिट्रेसमेंट लेवल जो थी वो सिर्फ 28% थी, मतलब 78 भी नहीं, 28 के अक्टूबर 2008 में. उसने नया लो भी नहीं किया था, उसने तो हायर लो किया था. देखो अक्टूबर 2008 मार्केट पूरा गिरा है, निफ्टी गिरा है, बैंक निफ्टी गिरा है, सब कुछ गिरा है. हीरो होंडा ने, हीरो होंडा, हीरो मोटोकॉर्प, उसने हायर लो किया था. बारीकी से देखो, जनवरी 2008 से भी हायर लो है.
ये है घोड़ा, ये है वो आउट परफॉर्मर। और उसने क्या किया, फरवरी 2010 में, सॉरी फरवरी 2009 में, दिस इज द फर्स्ट स्टॉक, दिस वाज द फर्स्ट स्टॉक हु मेड हायर हाई एंड हेंस आई बॉट दिस स्टॉक, ओके। एंड नवंबर में ये देखो कहाँ है, निफ्टी इक्वल टॉप में है जनवरी के साथ, और ये और भी ऊंचा गया है, ओके। तो ये स्किल आपको यूज करना है जब मार्केट बॉटमिंग साइन दिखाएगा। मार्केट अभी लोअर लो करते जा सकता है, आज मार्केट ने जो लो किया है वो कमिंग डेज में और लो लोअर लो कर सकता है, लेकिन हमको उस समय में कौन सा स्टॉक लोअर लो नहीं कर रहा है वो देखना है, एंड दैट्स हाउ यू अप्लाई डाउ थ्योरी, ओके। सो ये है निफ्टी का और एक एग्जाम्पल, जहां पर 2014 के 14 में क्या हुआ देखते। देखो 2014 में यहां देखोगे तो मार्केट ने 2008 और 2010 के जो टॉप थे उसको तोड़ के मार्केट ने ऑल टाइम हाई किया 2014 में, देखिए हाई किया। फिर 2014 से आज जनवरी तक मार्केट ने पूरा ऊपर गया, ठीक है। अब देखते हैं एचडीएफसी बैंक उसी समय 2008 का टॉप देखिए किधर था, मार्च 2014 में कहां था, देखिए काफी ऊपर था। तो अगर 2014 में आपको किसी स्टॉक को खरीदना था जब बीजेपी गवर्नमेंट इस इलेक्ट हुई, फिर निफ्टी ने ऑल टाइम हाई किया, तभी अगर आपको कोई स्टॉक बाय करना था तो वो था एचडीएफसी बैंक। क्यों? क्योंकि एचडीएफसी बैंक 2014 में 2008 और 2010 के टॉप के बहुत ऊपर था, एंड हेंस इट वाज अ आउट परफॉर्मर, ओके। वही अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया देखो तो मार्च और 2014 में देखिए कहां था, उसने तो हाई किया ही नहीं। तो आज की तारीख में एचडीएफसी बैंक इज इवन फर्दर डाउन, ओके। तो हु इज द आउट परफॉर्मर, दिस इज हाउ यू कैन फाइंड आउट परफॉर्मर्स। आई जस्ट आई मे ऑल्सो शो यू दिस थिंग्स थ्रू अ चार्ट, ओके। सो लेट मी शो यू सम चार्ट्स हियर, ओके। दिस इज निफ्टी अगेन, और हम देखने वाले हैं आज, देखिए मंथली चार्ट निफ्टी का ही मैं दिखाने वाला हूं। ये मार्च है, मार्च, और ये करंट मंथ में आज ओपन हाई सेम है मंथ निफ्टी में, ओपन हाई यानी जहां पर मार्केट खुला है फर्स्ट तारीख को, फर्स्ट अप्रैल का ओपन और हाई इस महीने का अभी तक का सेम है, अभी तक का। ये कैंडल खत्म नहीं हुई है, ओके, बट इस लास्ट महीने में पूरा इतना बड़ा फॉल आया था, ओके। अभी मैं वापस एक बार तुमको एचडीएफसी बैंक 2008, 2014, ये देखिए 2014 और 2008, दिस इज व्हाट एग्जैक्टली आई वांटेड शो यू, ओके। सो दिस इज हाउ यू फाइंड आउट परफॉर्मर्स। मैं वापस एक बार हीरो मोटो का चार्ट दिखाऊंगा तुमको, और देखिए क्यों मैं इतना बुलिश था तभी हीरो मोटो पे। 2008 में अक्टूबर में जब मार्केट गिरा था ना, इस स्टॉक ने बिल्कुल नया लो नहीं किया। दिस इज जनवरी लो एंड दिस इज अक्टूबर लो, इसने लो किया है क्या, नया नहीं किया है, या हायर लो है। जबकि निफ्टी ने 2008 में अक्टूबर में नए लो करते गया निफ्टी, देखो इतना गिरावट था, और इस स्टॉक में बिल्कुल गिरावट नहीं थी। तो आपको क्या करना है अगले एक या दो साल में, ओके, मैंने लास्ट संडे को भी कहा था, इन्वेस्टर्स प्लीज बीवेयर, आई बिलीव दैट नेक्स्ट वन टू मे बी मैक्सिमम टू ईयर्स देर विल बी टफ टाइम्स फॉर द इन्वेस्टर्स, ओके, टफ, देर विल बी बाउंसेस इन द मार्केट्स, प्लीज यूज दोस बाउंसेस टू गेट आउट। आई कैन बी रॉन्ग, ओके, एंड आई विल नो इफ आई एम रॉन्ग, एंड आई विल नो इफ द मार्केट इज गोइंग टू गेट बैक टू द अप ट्रेंड, बट आई सी वेरी वेरी रेयर चांस ऑफ मार्केट यू नो मेकिंग अ न्यू हाई, अ हायर हाई देन वॉट वी डिड इन जनवरी, ओके। तो जनवरी का जो हाई था, ये जो है, ये हाई जो है जनवरी का, इसके ऊपर जाना मुझे थोड़ा मुश्किल लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो रेड लाइन दिख रही है ना, थिक रेड लाइन दैट यू सी, ओके, ये जो स्लांटेड थिक रेड लाइन है, आई विल जस्ट शो यू सम ब्लू लाइंस ऑल्सो, ये हॉरिजॉन्टल लाइन्स आर ब्लू, ये ट्रेंड लाइन, ये 2008 के, मैंने लास्ट टाइम भी कहा था, इट्स अ 12 ईयर ट्रेंड लाइन, इट्स अ वेरी सिग्निफिकेंट इवेंट दैट हैज हैपेंड इन द मार्केट्स, मीनिंग लास्ट 12 साल का जो अप ट्रेंड था वो वायोलेट हुआ है,
टूट चुका है और शायद हम डाउन ट्रेंड में है। इसका मतलब जो भी बाउंस अगर आता है ऊपर आता है तो लोअर हाई करने के चांसेस ज्यादा है, लोअर हाई यानी ऊपर। इसी ट्रेंड लाइन को जो सपोर्ट थी, ये जो ट्रेंड लाइन सपोर्ट थी वो अब रेजिस्टेंस बन सकती है और यहां अगर ऊपर जाता है मार्केट, अगर 9700 तक आता है तो आप बिना झिझक के बेच दो, एक बार निकल लो, प्रॉफिट में आ जाओ, कैश में आ जाओ, कैश इज किंग नाउ। ओके, दैट्स माय रिक्वेस्ट टू एवरीबॉडी, नो दैट्स माय एडवाइस टू एवरीबॉडी, सजेशन टू एवरीबॉडी। सो दैट्स व्हाट दिस इज वेयर वी स्टैंड। ओके, और वही जब मार्केट कुछ भी अगर साइन दिखाएगा, और एक मुझे बात बतानी है, देखो पहले के बॉटम्स देखो और कैसे होता है बॉटमिंग प्रोसेस, तो ये मुझे सिखाना है आपको कि बॉटम जो होते हैं ना वो ऐसे इमीडिएटली फट करके ऊपर गए ऐसे नहीं होते। ओके, ये है मंथली, 1 2 3 4 5 6 कैंडल्स थी मंथली, जो छोटी छोटी न्यूट्रल पैटर्न हम कहते हैं, ये भी सीखोगे आप। तो 6 महीने लगे थे और उस जोन को तोड़ने के लिए, और तभी इधर अप्रैल में मैंने एक ऑफसाइड भी लिया था मेरे स्टूडेंट्स के साथ, बोला तो कि अभी बुल्स बनो, इट्स टाइम टू ग्रो दोज हॉर्न्स एंड गेट आउट ऑफ दोज क्लाउज, डोंट बी अ बेयर, बी अ बुल। बुल, तभी हम बुल बने थे। ओके, क्यों? क्योंकि एक लॉन्ग कंसोलिडेशन तोड़ के मार्केट ऊपर आ रहा है, तो टाइम लेगा मार्केट, और कैसे बॉटम करेगा आज हम नहीं बता सकते, कि ये होने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन टुडे देर आर एब्सोल्युटली नो साइंस ऑफ अ बॉटम। प्लीज डोंट ट्राई टू एंटिसिपेट, मैं वापस दोहराऊंगा ये, आई रिपीट, दीज आर अनसर्टन टाइम्स एंड वेरी अनस्टेबल टाइम्स, इवन वन डे इवेंट कैन हैव एन इम्पैक्ट फॉर अ मंथ, सो डोंट ट्राई टू एंटिसिपेट और प्रेडिक्ट फॉर नेक्स्ट 1 month और इवन 6 months और 1 year, बिकॉज द मोर टाइम यू ट्राई टू प्रेडिक्ट द मोर रिस्क यू टेक। ओके, सो 1 month prediction can have an impact of 1 year, so don't do that. Okay, you'll be increasing your risk. Yeah, so this is how bottoms happen, and we will know exactly when bottoms happen. There'll be ample time for us, so don't worry. All right, so this is very important thing I want to share with you. Yeah, जब bottom होंगे, जैसे मैंने कहा था ये, तो देखिए ये जो हीरो मोटो था ना, ये पूरे 2008 में बहुत कम गिरा, और this was the first stock to make the all time high. तो अभी आपको क्या करना है, जब मार्केट सुधरेगा तो आपको ऐसे स्टॉक ढूंढने हैं जिन्होंने कम गिरे थे, और जब ऊपर जाने लगा मार्केट बॉटमिंग साइन दिखाएगा, तो अभी देखो ये फेब्रुवरी है, मार्च है, दिस इज फेब्रुवरी एंड दिस इज मार्च। ओके, अब निफ्टी देखो उसी समय फेब्रुवरी और मार्च में 2008 क्यों दिखा रहा हूं ये, क्योंकि आगे जाके जब बॉटमिंग होगा तो आप क्या करोगे वो मुझे समझाना। देखो ये जैन है और ये फेब है। ओके, तो यहां ऐसे दिखा था कि मार्केट शायद बॉटम हो रहा है, लेकिन क्या निफ्टी ने न्यू ऑल टाइम हाई किया था? बिल्कुल नहीं, लेकिन हीरो मोटो ने ऑल टाइम हाई किया था। सो कुछ भी नहीं, ऐसा अगर तुमको दिखता है, सेल एवरीथिंग एल्स एंड पुट ऑल मनी इन दिस सीरियसली, एंड कीप अ स्टॉप लॉस अबव दैट हाई। ये जो भी हाई है इसके नीचे वापस आएगा नहीं, नीचे आएगा तो लॉस लेके निकल जाओ, बट देन दिस इज योर वेपन। और ये वेपन क्या है ये सब मैं आगे आने वाले सेशंस में बताने वाला हूं। यू मस्ट हैव अ वेपन टू एंटर द बैटल फील्ड। वो वेपन टूट गया, अभी लड़ते मत रहो, भागो और ज्वाइन सम अदर फोर्स, ट्राई टू फाइंड अ न्यू वेपन टू एंटर द मार्केट अगेन। करंटली आज हीरो मोटो कहां है देखते हैं, ये भी टू व्हीलर कंपनी है। आज देखिए मोटर, आज ये स्टॉक 2013 के करीब आ चुका है। ओके, 2013 मतलब ऑलमोस्ट 5, 7, 6, 7 साल पीछे चली गई कंपनी। ओके, दिस इज हाउ यू कैन रीड दिस। और इसमें भी एक ट्रेंड लाइन टूटी थी और तभी एक इशारा मिला था कि भैया इस स्टॉक से निकलो। देखो जैसे मैंने ट्रेंड लाइन निफ्टी में दिखाई है वैसे ही ट्रेंड लाइन यहां भी टूटी थी, और जब ऊपर जाने की कोशिश की उसी ट्रेंड लाइन ने रेजिस्टेंस दिखाया, जो सपोर्ट था वो बन गया रेजिस्टेंस। ओके, तो ये सिंपल टेक्निक्स है, आप भी समझ जाओगे। तो आज की तारीख में आज देर इज देर अ वेपन टू गो बाय और बाय दिस, नो प्लीज डोंट बाय। ओके, सो दिस आर इंपॉर्टेंट थिंग्स विच आई वॉन्ट टू शेयर। सो लेट्स कम बैक टू द नेक्स्ट टॉपिक्स।
See, aaj ki tarikh mein, you know, I want to share two important stories. And see, this is always, you know, I want you all to have some higher purpose. Okay, I know everybody wants to generate some passive income. And obviously, you know, you first take care of your home first. Only then you can take care of, you know, your community and then society and probably the nation. First, you take care of yourself. Okay, apna ghar surakshit hona chahiye, that is number one. Then you think about others. But always have a higher purpose. Okay, do something for a bigger mission. Have a higher purpose and only then, and it's not about money. Please don't come in the markets to make money. If you have higher purpose, money will flow. Okay, if you become a pro, money will flow. Dekho, ye hai hamari Dr. Pranjali Joshi. She is a MD. Okay, MD and working for Hinduja Hospital. And yesterday, day before yesterday, I just called her and asked her, you know, and she is also treating corona patients. Okay. And she said that, yes, hum haath dhoke dhoke hamare, you know, I might be peeling my skin of the hands. Yes, but uski ek story hai, aur jabar the story. Last week, okay, she shared a message. Okay, she updated her trade log and we found. She made 1.69 lakhs in 1 week. Okay. And then I shared that with the mentor group. That, you know, we have one more student joining the 1 lakh club. 1 lakh club kya hai ASTA mein? Jitne log ek hafte mein 1 lakh ke upar kamate hain. Koi bhi ek hafte mein. तो उनको उस क्लब में हम देते हैं 1 lakh club. तो एंड देन शी रिप्लाई टू मी इन पर्सन दैट थैंक यू सो मच सर, इट्स ऑल ड्यू टू अमेजिंग टीम एट आस्था. यस, एंड दैट इज व्हाट आई से कलेक्टिव डेस्टिनी एंड अफूफा कल्चर. इट्स नॉट जस्ट मी. ओके, देयर इज लॉट ऑफ कंट्रीब्यूशन इन हर लाइफ बाय हर्षराज महाधन, राजेश कुटी, सो मेनी ऑफ अस, यू नो, जोगिंदर, एवरीबडी, ऑल दिस मॉनिटर्स, यू नो, संदीप जरोदे फ्रॉम दिस, मंदार रेगे, ऑल दिस गाइस हु आर सीनियर्स, दे कॉन्ट्रीब्यूट अ लॉट इन ऑल दिस जूनियर्स. ओके, so your guidance and of course is bearing fruit. And also wanted to share with you that I donated 1 lakh from that money to PM Cares for a corona fund. Of course, she didn't want to publicize this. She had shared only with me and Harsh. But I want to share with everyone. Why? Because I really want to inspire. I told her that I'm going to share, you know, no matter what, because I want to inspire people. Okay. So it's not just about money. She has made 1.69 lakhs. Out of that, 1 lakh she has donated to PM Care Fund. This was my reply. I know, I still remember when she had come for the interview. We had spent almost 1.5 to 2 hours with her. And I could see a very compassionate, very strong woman behind, you know, and someone who really wants to contribute. I could see that. She was zero. Let me tell you, she was zero in the market. She was a doctor. Okay. MD, doctor in Hinduja. Yeah. So, and obviously, you know, people keep asking proofs and all. Yes, this is what she had shared, the receipt also, 1 lakh rupees she donated through SBI PM Cares. And yes, so this is one story. And there is one more story. You know, I'll tell you, in this market, only those with clarity, with a proper skill and clarity and belief, they can conquer. And there is one more such story, and which is our Amita Bhoi. And this Amita Bhoi story, I want to really share with you. Not again to impress you, but to inspire you. And she is a homemaker. She has about 2.5-year-old kid now. मुझे अभी भी याद है वो जब offsite आई थी, और offsite के 4 दिन होते हैं, चौथे दिन वो she almost broke down, but she was missing her child. Okay. But if she had not come, you know, देखो घर पे बैठ के बच्चे का ख्याल रखना ये ममत्व है, माँ है, दैट्स अ माँ. बट बच्चे के अच्छे के लिए, भविष्य के लिए और खुद के भविष्य के लिए उसको कुछ चंद दिनों के लिए छोड़ना, कि दैट इज रियल मदर, आई बिलीव. वो हिरकणी है ना, हिरकणी मूवी देखना, शी इज अवर हिरकणी, एंड आई एम गोइंग टू शो यू दैट. इसके पहले एक क्लास किया 2 दिन का, उसकी फी थी 75,000 अराउंड. कुछ भी नहीं सिखाया, खाली EMS सिखाए थे. देन मेंटरशिप ज्वाइन किया आफ्टर फर्स्ट ऑफसाइट. फोकस SBI और 2-3 स्टॉक में ही फोकस किया. बाद में निफ्टी और SBI में फोकस किया. उसके बाद प्रोसेस अच्छा चल रहा था. उसके बाद ट्रेड भी अच्छे चलने लगे. मतलब 6 महीने में प्रॉफिट किया, लॉस किया, दोनों हुआ कि सिर्फ लॉसेस हुए? दोनों हुआ. 6 महीने पहले नेट लॉस थे. पहले 6 महीने में कितना लॉस था नेट? 3-4 लाख. 3-4 लाख का लॉस हुआ था आउट ऑफ कैपिटल ऑफ 12 लाख. बट तभी तुम्हारा फोकस नहीं था, राइट? हाँ.
देखो मैं हमेशा पहले आई ओपनर से बोलता हूँ, फोकस इक्वल सक्सेस. नाउ व्हाट इज योर टोटल प्रॉफिट टिल डेट? कैपिटल डबल हुआ. वेरी गुड. जनवरी में क्या स्कोर तुम्हारा? 1.75 लाख. इन अ मंथ? वाओ, वंडरफुल यार, वंडरफुल. आई एम सो ग्लैड. आज वो बोल रही है 1.7 लाख, वो दिन दूर नहीं, वो 17 लाख करेगी एक ही महीने में. क्या लो अभी तक आ गया? मैक्स फाइनेंशियल शॉर्ट किया था. शॉर्ट किया था मैक्स फाइनेंशियल देखा, बट कितनी प्रॉफिट बुक किया था? अराउंड 52,000. बुक केला का अजून पेपर वर आहे? नाही नाही, बुक केला. बुक केला ना एक दिन में यार, आज 52,000 शेयर्स बुक यार. वेरी गुड, वंडरफुल. वाओ लुक एट द फॉल यार, उसने ये शॉर्ट किया था. सही है, कुठे शॉर्ट केलास तू? आज केलेला का कधी केलास? जस्ट केला होता, तुम असं बोलण्याच्या आधी 506 का शॉट. She is at a level, you know, after offside she got a breakthrough, you know, and I know, you know, she has a very small kid, you know, वो मेरे interview के आई थी तभी बोला था मुझे कि वो सो छोड़ के आई थी. मुझे अभी भी याद है, offside में भी आई थी ना, तो at the end of the day, last day को मुझे ना वो हिरकनी की याद आई जो छोटे बच्चे को छोड़ के दूध देने जाती थी ना ऊपर. And 4 days, you know, in the offside, at the end she broke down, so she was missing him. अगर वो ये सोचती नहीं नहीं मैं मेरे बच्चे को छोड़ के नहीं आ सकती, क्या होता? वो ब्रेक थ्रू शायद नहीं मिलता. कितने साल का है अभी बच्चा? अभी 2 साल का है. अभी 2 साल का है, एट दैट टाइम इट वॉज ऑलमोस्ट 1 ईयर. वो 1 साल के बच्चे को छोड़ के आना 4-5 दिन के लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है. यस, सो दैट्स अवर अमिता भोयर. होममेकर had no clue about markets when she came to us. And yes, did she not make lose money? Yes, she did lose money. And let me tell you, you know, I did take permission from our Pranjali Joshi that yes, I'm going to share. And thank you, Pranjali. Thank you so much. You know, and I'm so proud of you. And I know for sure, you know, you are going to rock. Okay, and going to do a great service to humanity. Thank you, dear. Yes, so hum aage badhenge. Market scenario, kya lagta hai? देखिए, एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू टेक फ्यू क्वेश्चन, बट बिफोर आई टेक, यू नो, आर देर एनी क्वेश्चन? अंतर, आर देर एनी क्वेश्चन? एंड आई एम गोइंग टू कवर मार्केट सिनेरियो. ओके, एनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? व्हाट डिफाइन्स और मूव्स द प्राइस? डज द प्राइस ऑफ यूएसडी आईएनआर अफेक्ट द मार्केट प्राइस ऑफ द स्टॉक? And how does the movement of other markets around the world affect our market? Yes, how price gets affected, okay, and how US dollar and how other markets. Yes, dekho, price is nothing but a reflection of demand and supply. And it's a price is an agreement between a seller and a buyer. Why do prices fall? Why is today, you know, SR Transport, jo mera ek stock manager, mera jo trade hai, aur main sell kar raha hun, एंड सेलिंग हाई एंड बाइंग लो, यू नो, और ये वो दिन है जहाँ पे मैंने सेल किया था ऊपर में, तो ये जब ऊपर उछाल दिया था इसने तो मैंने सेल किया था 725. यू कैन सी, यू नो, आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड माय ट्रेड, यू कैन गो बैक एंड रीवॉच दिस वीडियो एंड सी, यू नो, वेयर आई हैव सोल्ड. एंड दिस स्टॉक फेल. नाउ अंडरस्टैंड व्हाई सच फॉल्स हैपन, बिकॉज प्राइस इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ डिमांड सप्लाई. एंड इवन हियर, इवन ऑन फ्राइडे आई हैड सोल्ड दिस स्टॉक. Even on Friday, I do have trade loss for this also. So Friday को यहाँ पर खुला था और नीचे गिरा था. Okay? ये क्यों होता है? Because sellers are aggressive, they are selling, and buyers are demanding a discount. They are asking for lower price. मुझे 520 में, 550 में buy करना है. और seller बोलता है मैं बेचता हूँ. So जब वो agreement होता है buyer seller में, तभी होता है. Now yes, eventually वो अगर कोई commodity है जैसे crude oil है या gold है, उनका impact definitely dollar और rupee पे होता है. अभी मैं और एक बात बताऊंगा, जीबीपी आईएनआर. अभी जैसे कमिंग मार्केट्स के बारे में हम बता रहे, तो जीबीपी आईएनआर इज वन इंस्ट्रूमेंट विच आई हैव सोल्ड. ओके, मैंने ये सेल किया हुआ है फ्राइडे को, वो मेरे ट्रेड्स भी है. शायद मैं आप आगे इसमें मैंने स्क्रीनशॉट भी लिखे रखे, लेकिन अभी वो सब मुझे दिखाने को तकलीफ हो जाएगी. बट मैंने ये सेल किया हुआ है
और अगर ये जीबीपी यानी ब्रिटिश पाउंड अगर ऊपर जाएगा 94 के ऊपर तो मैं बाहर निकलूंगा, मेरा लॉस ले लूंगा। लेकिन मैंने ये बेचा है और मुझे लगता है ये नीचे 92.40 या इसके नीचे आ सकता है, ये मेरा वेपन है। ओके, एंड ऑब्वियसली यू नो सम ऑफ यू ऑल नो दैट दिस इज अ इवनिंग स्टार कैंडल पैटर्न, बट नॉट ऑल इवनिंग स्टार्स आर बेरिश, देयर इज लॉट ऑफ अदर स्टडी दैट गोज इन, बट आई हैव करंटली सोल्ड दिस। यूएसडी आईएनआर क्या कर रहा है, मेरा थोड़ा उस पर थोड़ा बुलिश व्यू है। आज यूएसडी आईएनआर यहां पर है और मंथली में अगर आप देखो तो वो न्यू हाई कर रहा है। सो यस, यूएसडी और ये जो यूएसडी वर्सेस रूपी ये जो प्राइसेस है दे डू अफेक्ट द कमोडिटीज लाइक गोल्ड या क्रूड ऑयल एंड सो ऑन। ओके, जैसे अभी क्रूड ऑयल देखेंगे हम तो क्रूड ऑयल लास्ट दो दिन से ऊपर जा रहा है, लेकिन क्या ये टाइम बाय करने का है, मुझे नहीं लगता। ओके, तो मुझे ऐसे लगता है कि अभी ये यहाँ पर डेफिनेटली जो भी शॉर्ट थे उनको कवर करना था क्योंकि वहाँ पे न्यूट्रल पैटर्न्स थे। ओके, और क्या हो रहा था, कोई भी यहाँ पे जीत नहीं रहा है। देखो यहाँ पे कौन जीता, यहाँ पे बेयर जीता, यहाँ पर बेयर ने जीत हासिल कर ली और गैप डाउन हुआ और ये ट्रेंड जो है डाउन ट्रेंड जो है वो नीचे लोअर लो कर रहा था, लेकिन यहाँ पर अब वो लोअर लो नहीं कर रहा था। ओके, यहां पर वो लोअर लो नहीं कर रहा था एंड या और कुछ न्यूट्रल पैटर्न्स आ रहे थे, यानी ये प्राइस दिखा रही है कि भैया अभी ना वो जो सेलर का जो डोमिनेंस था प्राइस को नीचे पुश करने का वो कम हो रहा है और न्यूट्रल पैटर्न्स बता रहे हैं कि यहां पे थोड़ा इक्वेशन चेंज हो सकता है, बायर्स डोमिनेट कर सकते हैं। ओके, सो यस, प्राइस इज नथिंग बट अ रिफ्लेक्शन ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। Alright, and it definitely everything is actually factored into price. Price sab kuch hai, price bhagwan hai. Okay, jaise cricket batsman ke liye ball hai na, to aapke liye price hai. Price pe dhyan rakhni hai bas hamesha. Yeah, so if there is any other good question, do let me know. But I'm going to cover what next on the bank Nifty. Let me tell you what I have done. Okay, what I have done is, देखो ये गिरावट आई है। ओके, तो मैंने मेरे तो कुछ कॉल्स शॉर्ट हैं और मैंने पुट्स भी शॉर्ट किए हुए हैं और मैं निफ्टी बैंक में फ्यूचर्स शॉर्ट हूँ। शॉर्ट हूँ मतलब मैंने सेलिंग किया हुआ है, ये अंदाजा लेके। लेकिन मंडे को जैसे मार्केट, क्यों, क्योंकि मैं ऑप्शन सेलिंग में आज बिलीव करता हूँ। क्यों, क्योंकि ऑप्शन सेलिंग में जो इम्प्लाइड वोलेटिलिटी है वो अभी भी बहुत ज़्यादा है। अभी फ्रेशर्स आपके लिए शायद थोड़ा हेवी हो सकता है, लेकिन ये जो वोलेटिलिटी है ये बहुत ज़्यादा है, इसलिए प्रीमियम्स बहुत ज़्यादा है। तो ट्रेडर्स अगेन रिफ्रेन फ्रॉम बाइंग ऑप्शंस इन दिस मार्केट। और मैंने ऑप्शन बेचने की दो वजह है, फ्राइडे के बाद सैटरडे संडे तो छुट्टी है और मंडे को भी छुट्टी है, यानी तीन दिन छुट्टी है, इसलिए जो टाइम वैल्यू जो होती है प्रीमियम्स में वो इरोड होगी। ओके, हेंस मैंने कॉल और पुट दोनों बेचे हुए हैं और थोड़ा मैंने हेज किया है मेरे पुट्स को By shorting futures also, मैंने short किया है futures यहीं कहीं, मैं बताता हूँ इस level पे मैंने short किया हुआ है futures को और 16,000 के puts बेचे हैं, 16,000 के puts नीचे में। ओके, 200-250 के average में मैंने 16,000 के puts बेचे हैं और call भी बेचे हैं क्योंकि मुझे नहीं लगता 18,000 के ऊपर भी जाएगा। तो currently my current view is and I'm just going getting you know taking day by day. Okay, current scenario मुझे ऐसा लगता है, आज monthly graph देखो तो ये कल ये month में open high same है और weekly में आप देखो last week में क्या हुआ, हमारा जो 29 ये था हमारा last Sunday जब हमने webinar लिया seminar ऐसे YouTube session लिया तभी ऐसी candle थी, ऐसा लग रहा था कि bulls थोड़े कोशिश कर रहे ऊपर लेने की लेकिन bears आ गए और वापस price नीचे है। तो मुझे ऐसे लगता है, ये मेरा अनुमान है कि शायद ये जो 16,000 का लो है वो शायद टूटने की संभावना है और फिर नहीं भी टूटा तो शायद मार्केट साइडवेज जाएगा। लेकिन गाइस दिस मार्केट इज स्टिल, डोंट ट्राई टू एंटिसिपेट बॉटम्स, दैट इज माय एडवाइस टू एवरीवन। एनी गुड क्वेश्चन डियर, और स्टॉप लॉस एंड टारगेट साइमल्टेनियसली। ओके, देखिए व्हेनेवर यू टेक अ ट्रेड, फॉर एग्जांपल आई विल जस्ट शो यू वन ऑफ द ट्रेड्स हियर।
जैसे मैंने श्रीराम ट्रांसपोर्ट का एक एग्जांपल देता हूँ, जब मैंने ये यहाँ पर इसके बाद यहीं पर सेल किया था, ओके अब अगर मेरे श्रीराम ट्रांसपोर्ट की मैंने वो ट्रेड्स अगर देखो तो यहीं पर मैंने सेल किया था एंड ऑब्वियसली मैं या आई जस्ट शो यू द स्लाइड हियर या डू यू सी दिस ट्रेड नाउ या लुक एट दैट मेरी सेल एवरेज देखो कहाँ है ये पहला जो पहला रो है ना 729 सेल एवरेज है ओके और बाय एवरेज इज 642 यू कैन सी दिस दिस इज अ 30 मार्च का मेरा ट्रेड है 729 एंड 642 सो आई विल एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन आई विल आंसर दिस थ्रू दिस एग्जांपल ओके तो मैंने अभी मैं वापस चार्ट्स पे जा रहा हूँ ओके 729 यानी जब ये ऊपर जाके नीचे आने लगा ना तो मैंने बेचना शुरू किया 30 तारीख और ये जो है 729 ओके ये तारीख 729 ये मेरा एवरेज है राइट 729 यहां है तो ये मेरा वेपन था ये वेपन था और एक बड़े डाउन ट्रेंड में एक छोटा सा बाउंस आया था एंड ऑब्वियसली यू नो सम पीपल मे नॉट अंडरस्टैंड बट आई डिड अप्लाई इलियट वेव्स आल्सो देयर वाज अ फाइव वेव स्ट्रक्चर ओके हियर देयर वाज अ फाइव वेव स्ट्रक्चर ओवर फॉर दिस स्टॉक आपको 15 मिनट में बहुत बढ़िया दिखेगा वो ओके एंड हेंस आफ्टर दिस आई डिसाइडेड टू सेल मैंने 27 को ही बेचा हुआ था इसको और देन आई कवर्ड ऑन 30th नियर समवेयर हियर ओके तो ये जब मैं सेल करता हूँ लेट से इसके बाद अगर मैं सेल करता हूँ या इसके बाद जो भी उछाल आया था इस उछाल में भी मैंने सेल किया था 27 से मतलब ये अपने सेमिनार के पहले भी मैंने सेल किया हुआ था इसको ये मेरी पोजीशन थी मेरा स्टॉप जो है मेरा वेपन जो है ना ये मेरा वेपन है ये रेड कैंडल मेरा वेपन है यानी प्राइस अगर इसके ऊपर जाती तो मैं मेरा लॉस बुक कर लेता और मेरा टारगेट एटलीस्ट इतना था इतना और ये भी जाएगा तो मेरा टारगेट इसके नीचे भी इधर है यहां था ये मेरा और दूसरा टारगेट था ओके सो दिस इज हाउ आई ट्रेडेड दिस इवन ऑन द नेक्स्ट डे आई विल शो यू इवन 1st अप्रैल को भी आप देख सकते हो एसआर ट्रांसपोर्ट मेरा सेल है 651 और बाय है 616 ओके ये भी मेरा एक ट्रेड है ये स्क्रीन मैंने रात को लिया हुआ है लेकिन ट्रेड है एक अप्रैल का ओके सो 651 में बेच के 616 तो ये मेरा फेवरेट वन ऑफ द फेवरेट स्टॉक्स है बेचने के लिए तो यस एंड दैट्स माय आंसर यू नो यू हैव टू आइडेंटिफाई अ वेपन एंड यू शुड हैव अ टारगेट टारगेट इज नो यहाँ मेरा टारगेट है और तुम्हारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो जो है ओके रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो जो है वो एटलीस्ट 3 times ऑफ द रिस्क होना चाहिए या 2 to 3 times ऑफ द रिस्क होना चाहिए ठीक है यस एनी अदर क्वेश्चन दिया Should we always focus on being right when driving? Should we always focus on? Being right when driving. Being right. Oh, great question. I'm going to come back to this slide and I'm going to, मैंने थोड़ा scenario तो बता दिया था. देखिए, और कुछ सिखाना है. Should we always focus on being right? Absolutely not. देखो ये अनदर प्रॉब्लम ऑफ फेल्यूर इन मार्केट्स ओके बचपन से हमको सिखाया जाता है कि यू नो ये गलत है ये गलत करो मत करो सही रहो वी हैव बीन प्रोग्राम्ड टू बी राइट वी हैव बीन प्रोग्राम्ड टू बी राइट नो हमेशा हम चाहते हैं कि हम राइट रहे बट दिस इज वन प्रोफेशन वेयर इट रिक्वायर्स एब्सोल्युटली डिफरेंट काइंड ऑफ स्किल्स और अगर आप कोई भी प्रोफेशन में बहुत सक्सेसफुल हो तो वहां पे जो आपके कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आपकी क्वालिटीज है वो शायद इस प्रोफेशन में कुछ काम की नहीं है ओके आवर फोकस शुड बी डूइंग राइट थिंग्स मतलब क्या डूइंग राइट थिंग्स मतलब क्या कि आई शुड हैव बिफोर यू एंटर यू मस्ट हैव अ वेपन बिफोर यू एंटर यू मस्ट नो योर एग्जिट
either on a target side and stop loss side. Okay. And then when the stop loss is hit, you must take your stop loss. You must have discipline to take your stop loss. So yes, don't try to be right, but do right things in the markets. And what is that right things? You must learn. And that learning will begin. You know, I'm going to come back again on next Sunday. Okay. Next Sunday, I'm going to cover one very important topic. That is news and information. You know, there is information. We have a lot of information. And then suddenly a news comes. Okay. Just to give an example. Okay. I'll go back to one of the charts here. I'll go back to a chart. And main ek Reliance ka chart dikhata hu aapko. आप बोलोगे कि ये पहले सब हुआ है वो मत दिखाइए वगैरह वगैरह तो चलता रहता है लोगों के, लेकिन ये जब हुआ था ना ऐसे, ये दिन था जब रिलायंस की न्यूज आई थी रिजल्ट्स की. द न्यूज वाज एब्सोल्युटली ऑसम न्यूज, ग्रेट रिजल्ट्स पोस्टेड बाय द कंपनी, बट वी हैड सर्टन इन्फॉर्मेशन बेस्ड ऑन अवर स्किल एंड देन वी फोकस्ड ऑन द प्राइस एक्शन एंड इट वॉज टेलिंग टू सेल. बॉस देयर इज समथिंग गड़बड़. तो ये जो विषय है कि इस न्यूज जब आती है हमारे पास तो उसको कैसे इंटरप्रेट करना है, और हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है और जो न्यूज आ रही है और मेरे पास मेरा जो स्टडी है, और यू नो इस स्टडी को कैसे हम ये कर सकते हैं, हम स्टडी को कैसे अप्लाई कर सकते हैं न्यूज को लेके हुए, तो उसको मैं कवर करने वाला हूं नेक्स्ट संडे को सेम टाइम 5:30. ओके. सो a couple of more questions I can take before we close this session. Yeah. I have already invested in mutual funds. What do I do? I'm a bank employee. I want to enter the markets. Is it the right time to invest in slabs? Okay, jaise maine kaha, absolutely not. This is not the right time to invest. And 6 lakhs hai. You better invest in a FD. Okay, or you keep it in a kind of a debt fund, a good debt fund. ओके विच हैज अ गुड हिस्ट्री. जो ट्रिपल ए रेटिंग में इन्वेस्ट करते हैं वैसा डेट फंड जिसमें 6% 7% से लेके ऐसा रेट रिटर्न आपको आ सकता है, बट इन अ गुड डेट फंड. ओके. एंड यू कैन ऑल्सो गेट अ लिवरेज ऑन दैट. वो 6 लाख आप उधर डालोगे तो आपको मार्जिन मनी मिलेगा. उस मार्जिन में आप ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो. ये मार्केट ना बहुत बढ़िया है ऑप्शन सेलिंग के लिए, लेकिन विदाउट प्रॉपर एजुकेशन डोंट डू इट. ओके. सो देखो, आई रियली वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग दैट आज स्टॉर्म जो है ना, देर इज अ स्टॉर्म आउट देयर. ओके. देर वॉज अ कामनेस बिफोर दैट स्टॉर्म. मार्केट जब जनवरी में पीपल वेर इनडिफरेंट, द साइकोलॉजी दिस टाइम आई सॉ इन द मार्केट बिफोर द टॉप. 2008 में यूफोरिया था, 2010 के टॉप में थोड़ा दिवाली का यूफोरिया था, लेकिन उतना नहीं था जितना 2008 में था. लेकिन इस बार जनवरी 2020 में एब्सोल्यूट इनडिफरेंस था. And this is one new psychology that I experienced. Guys, let me tell you, aaj jo hamara experience hai na is market mein, aaj there is lot of fear and many of you have not even experienced it before. What many of you? None of you have experienced it before. Okay? These are unprecedented times in our entire life. You know, there is jo bhi generation aaj hai, bachcho se leke budho tak, kisi ne bhi ye aisa anubhav nahi liya hai. I think, you know, we should also feel that we are blessed. Okay? एंड दिस ये जो अनुभव है, जो एक्सपीरियंस है, वो आपको बहुत काम आएगा आगे जाके. यू नो, जो अनुभव है इसको एंजॉय करो फर्स्ट ऑफ ऑल, यू नो, और इस अनुभव से सीखो. एक है, मैं कहता हूं कि प्रोटेक्ट योर सेल्फ, डोंट इन्वेस्ट दैट मनी इन द मार्केट येट. प्लीज अंडरस्टैंड, डोंट ट्राई टू एंटिसिपेट इवन फॉर नेक्स्ट 6 months टू 1 year. दैट्स अ ह्यूज रिस्क, बिकॉज आई हैव नो आइडिया, मार्केट कैन इवन क्रैश फर्दर, आई डोंट नो. बट मेरी एक लेवल्स है 6400, जो 2008 का टॉप था. अगर उसके नीचे मार्केट गया तो समझो बहुत बुरा है. ओके. ऐसा नहीं होना चाहिए. एंड देन वी विल हैव अ वेरी लॉन्ग बेयर मार्केट एंड वी मे नॉट सी दिस 10,000 एंड 12,000 लेवल्स अगेन प्रोबेबली इन नेक्स्ट फ्यू इयर्स. ओके. तो दिस इज नॉट अ टाइम टू बी ब्रेव, दिस इज टाइम टू बी कॉशियस एंड दिस इज टाइम टू बी डेवलपिंग द स्किल. देखो, मैं हमेशा कहता हूँ, आस्था में अगर आपको आना है ना, ये तो YouTube के फ्री सेशंस वगैरह होते रहेंगे, बट यू मस्ट बी रेडी टू इन्वेस्ट इन यूर सेल्फ. ओके. मैं कहता हूँ, YouTube पे आप कितने भी वीडियोस देखो, मेरे पास बहुत स्टूडेंट्स आए हैं YouTube से सीखे, यहाँ वहाँ सीखे, लेकिन जब आते हैं तो एक अलग माहौल रहता है, एक गुरुकुल सिस्टम है.
there is a support system, a very unique support system. And you know, when you are ready to pay me, okay, yes, I'm telling you that you must enroll in our seminars. When you are ready to pay me, it shows that you have faith in me. Okay, you have faith in me. And when you are ready to pay for something to learn, you also show faith in yourself and you also commit yourself. And then tumhara learning fast hota hai. A commitment aa jati. Fir, you know, you'll not waste your time. Okay? To wo zaruri hai. And last but not the least, when you pay and when you trust me, when you show faith in me, then you have faith that I can teach you and you have faith that you can learn. Ye dono zaruri hai ek sikhane wale aur seekhne mein. Ek bond hona chahiye, ek connection hona chahiye. Wo bahut zaruri hai. And that is why you must come to ASTA. You know, these are our, obviously, the numbers, you can talk to them. You feel free to contact them. And if you have any questions, you can post a message or mail to us. One very important thing, if you want to register for my next Sunday program, please subscribe to our YouTube channel and also click on a bell button. Okay. Yeah. Any further questions before I close this? Yeah. Is there any particular reason you were specific on the timeline of 2 years for an uptrend to start? Any specific reason? Yeah, I think he must be a trader. Yeah. See, there are time cycles. Okay. This is a deeper study. And there is also ek kya kehte hai Elliot ki koi concepts hai. Okay. There is something called time correction. Okay. So I'm using some of the time cycles and time correction concepts to say that, you know, it will take maybe 1 or 2 years more. 2008 ka jo bottom tha, usne bhi kuch zyada samay nahi liya tha, ek saal ka tha, lekin wo fall alag tha, wo subprime mortgage ki wajah se hua tha. Is baar na aage jaake situation kaisi hogi, global economic scenario kya hoga, whether China will get isolated from the rest of the world, things are going to be totally different and unique, which nobody has experienced ever in last many decades. Okay, to isliye ek mujhe lagta hai ki ek se do saal lag sakta hai. Yes, and that's a time cycle based study and Elliott based study. I can't just explain everything in a small session, but yes, if you join advanced courses, you will know about them. Yeah. So yes, and then our website www.avadhutsathe.com. Do visit that. All right, and do register and subscribe to this YouTube channel. All right. I think Antara is ready with another question. Yeah. How much time do we need to give daily to learn if I join ASTA? Daily? Jitna kam time do, jitna do, utna kam hai. I'll share, you know, one. Aaj na main bolta hu, parso mera ek one-on-one meeting hua tha aur mere ek mentee ko bahut jhapa tha. Itna jhapa tha, matlab do the, dono meetings mein mere jhapa tha. They are young guys. But I could see, you know, no efforts from them. Aur wahi ek example hai, hamare Adarsh Kumar hai, jinhone, he is a CXO level person, okay? But he spent almost 7-8 hours after the GO program, you know, after SMM, 7-8 hours, 4 baje kaam khatam karke 12 baje tak study karte the. एक स्टडी की बात करता हूँ. जब आप सेमिनार में 8 घंटे देते हो, ओके, सेमिनार में जब 8 घंटे देते हो, तो आपकी मन की तैयारी होनी चाहिए एटलीस्ट उतना समय आप खुद दो, और एटलीस्ट 10 टाइम्स ऑफ दैट यू शुड डू सेल्फ स्टडी. ओके, सेल्फ स्टडी करनी चाहिए. या तो सेल्फ स्टडी इज वेरी इंपॉर्टेंट. जितना सीखते हैं ना सेमिनार में, उससे 10 to even 100 टाइम्स टाइम यू शुड गिव फॉर सेल्फ स्टडी, देन यू विल बिकम अ चैंपियन. एंड मैं और एक कहता हूँ कि यू शुड बी मेंटली प्रिपेयर फॉर 1000 डेज, बट सम पीपल गेट सक्सेस, यू नो, इन 3 to 6 मंथ्स ऑल्सो. दोज हु टेक मोर एफर्ट्स, एंड स्पेशली इन अवर कलेक्टिव मैटर आई हैव सीन, यू नो, हमारे जो नए स्टूडेंट्स हैं वो जल्दी जल्दी सक्सेस आ रहे हैं उनको. ओके, बिकॉज देखो, फेलियर तो आएगा, शुरू में फेलियर भी आएगा, वो फेलियर आपको बहुत कुछ सिखा के जाएगा, वो सीखना जरूरी है. बट वेन यू गिव टाइम एंड वेन यू आर इन द कलेक्टिव एनवायरमेंट वेर देर इज प्रॉपर सपोर्ट, योर जर्नी विल बी फास्टर एंड यू मे नॉट इवन नीड 1000 डेज. बट be mentally prepared for 1000 days, because only then you will reach where some of us are. You'll become a real champion of this game. Okay, so yes, I'll take one last question. Okay, Antara, if I join your program in Pune, will you be teaching in person or Oh, see, these questions you'll definitely can ask. In ASTA, in Mumbai, I am the trainer, and you can see the names of these people.
in Bangalore, Mukesh, Pune mein Mandar Rege. They are all wonderful traders themselves and trainers. Absolutely great trainers also. Okay. And jo content hai, wo same rehta hai. And same, kuch, sab kuch same sikhaya jayega. Thoda wo delivery idhar udhar ho sakta hai. But content and, you know, portion wagera same rehta hai. Examples bhi almost similar rehta hai. Aur waisa hi sikhne ko milta hai. And all trainers, I can pack on them. You know, they are great students themselves of mine, of ASTA. But they are great trainers and traders themselves. All right. Yes. Yeah. And if you're a working person, okay, then you can even, you know, 1 or 2 hours at least. मैं जब हमेशा मैं कहता हूँ सेमिनार होने के बाद लोग ये सवाल तो हमेशा करते हैं हफ्ते में 10 से 12 घंटा आपको देने पड़ेंगे हफ्ते में तो आपको अगर रोज एक या दो घंटा देने को टाइम नहीं है तो आप हफ्ते में टोटल हफ्ते में सैटरडे संडे मिला के 10 से 12 घंटे आपको खुद का स्टडी करना पड़ेगा वी गिव यू लॉट ऑफ होमवर्क वो होमवर्क के लिए आपको टाइम स्पेंड करना पड़ेगा ओके सो यस जाते जाते यही कहना चाहूँगा कि जैसे मैंने कहा था समय रुक गया है लेकिन हम नहीं रुकेंगे हम सीखते रहेंगे सीखते रहेंगे सीखते रहेंगे स्किल को डेवलप करेंगे ये स्टॉर्म भी जाएगा और इस स्टॉर्म में जो अच्छा करेंगे उनको तो सल्यूट यू नो आई सल्यूट देम हु आर गोइंग टू डू ग्रेट इवन इन दिस स्टॉर्म इन मार्केट्स ओके बट दोज हु डेवलप देयर स्किल्स एंड प्रिपेयर देमसेल्व्स बिकॉज जब कामनेस आएगा ना तभी टीच सीखने का समय नहीं रहेगा तो जब जब भी अगर बिकॉज दिस स्टॉर्म इज नॉट गोइंग टू आई मीन वी मे गो आउट But it may still take time. So please invest in yourself, develop the skill and be ready to fly. Because yes, there is a sky out there called Market God. So put that power in your wings to fly. All right. So with that, I'm going to finish this. And thank you so much for being here. I hope you know you like this. You enjoyed this session. If you liked, please press like button. Also subscribe to the YouTube channel and click on that bell button so that you get the next notifications for the next seminars. See you on next Sunday, 5:30 p.m. I'm going to talk about information and news and how to use that in the market. Thank you so much.